ये आपकी एक और वीडियो क्लासेस। ये चैप्टर 5 है आपका, यूनिट फर्स्ट का चैप्टर 5। ठीक है, इससे पहले हमने कवर किया है लेप्रोसी। इससे पहले हमने क्या कवर किया है? लेप्रोसी। अब हम कवर करेंगे वूपिंग कफ। वूपिंग कफ, ठीक है। वूपिंग कफ क्या होता है? वूपिंग कफ को पर्ट्यूसिस भी कहते हैं, ठीक है। इट इज़ हाईली It is highly infectious disease. It is highly infectious disease of respiratory tract due to Bordetella pertussis bacteria, which is characterized by severe attack of irritating cough with a typical whoop sound. ठीक है, whooping cough जिसे पर्ट्यूसिस भी कहते हैं एक हाईली इन्फेक्शियस डिजीज है, ठीक है। किसकी? रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की, जो बॉर्टेला पर्ट्यूसिस बैक्टीरिया से होती है। किससे होती है? बॉर्टेला, जिससे होती है बॉर्टेला पर्ट्यूसिस से होती है। ये बैक्टीरिया है, ठीक है। इस बैक्टीरिया की वजह से क्या होता है? वूपिंग कफ, ठीक है। इस बैक्टीरिया की वजह से, बॉर्टेला पर्ट्यूसिस बैक्टीरिया की वजह से ये जो डिजीज़ है अकर होती है, पर्ट्यूसिस, ठीक है। वूपिंग कफ अकर होती है। अब इसकी खास पहचान सीवियर अटैक ऑफ कफ, ठीक है। इसकी खास पहचान क्या है कि इसको कैसे हम पहचान सकते हैं? इसमें सीवियर अटैक ऑफ कफ होता है, ठीक है। खांसी इसमें ज़्यादा आती है और कफ के बाद आने वाली वूप साउंड है, ठीक है। जो कफिंग के बाद जो वूप साउंड आती है, ठीक है, वो है। नेक्स्ट है इंक्यूबेशन पीरियड। इंक्यूबेशन पीरियड इसका कितना रहता है? 7 to 14 डेज का रहता है। कितने डेज का रहता है? 7 to 14 डेज का इसका इंक्यूबेशन पीरियड रहता है। नेक्स्ट है क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। सिम्टम्स आर इन 3 स्टेज। सिम्टम 3 स्टेज में दिखते हैं इसके। पहला है कैटेरल स्टेज। पहला है कैटेरल स्टेज, प्री पैरोक्सिमल स्टेज, जिसे प्री पैरोक्सिमल स्टेज भी कहते हैं और कैटेरल स्टेज भी कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? कैटेरल स्टेज भी और प्री पैरोक्सिमल स्टेज भी कहा जाता है। इट इज़ कंटिन्यू फॉर 10 डेज, ठीक है। ये 7 to 10 डेज कंटिन्यू रहती है, ठीक है। और इसमें क्या होता है? फीवर होता है, कोल्ड, जिसमें रनी नोज भी होता है, ठीक, और एनोरेक्सिया, ठीक है। एनोरेक्सिया अलग है, कोल्ड अलग है, ठीक है। कोल्ड है पहले कोल्ड है, फिर एनोरेक्सिया है, ठीक। पहले कोल्ड है, इसके बाद एनोरेक्सिया है। हाँ, इसके बाद वोमिटिंग। एनोरेक्सिया मीन्स लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख कम लगना, ठीक है। इसके बाद क्या है? लॉस ऑफ वोमिटिंग है, परसिस्टेंट कफ होता है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है प्रॉक्सिमल स्टेज। प्रॉक्सिमल स्टेज में क्या है? प्रॉक्सिमल स्टेज में ये 2 to 4 वीक्स तक रहता है। इसकी ड्यूरेशन कितनी है? 2 to 4 वीक्स, ठीक है। एंड सीवियर कफिंग विद वूप साउंड। इसमें क्या होता है? इसमें सीवियर कफिंग के साथ वूप साउंड भी आते हैं, ठीक है। और साइनोसिस मीन्स ब्लूइश स्किन कलर, ठीक है। स्किन का कलर ब्लू पड़ जाना, ठीक है। और कन्वर्जन्स, ठीक है। कन्वर्जन्स भी होते हैं इसमें, ठीक है। और रेड फेस हो जाता है, ठीक। और ड्रूलिंग ऑफ सलाइवा,
रोलिंग ऑफ सलाइवा, यहाँ पर ड्रॉपिंग लिखा हुआ है बट है वो डोल्डिंग ऑफ सलाइवा। ठीक है, इसका मतलब होता है माउथ से जो सलाइवा का अपने आप, ड्रॉपिंग भी सही है, ड्रॉपिंग भी सही है और डोलिंग भी सही है। ठीक है, माउथ से जो सलाइवा है वो अपने आप बाहर टपकने लगता है, बहने लगता है, क्योंकि पेशेंट उसे प्रॉपरली निगल नहीं पाता है। ठीक है, जो पेशेंट है वो सलाइवा को प्रॉपरली निगल नहीं पाता है, स्वलो नहीं कर पाता है, इसी वजह से, क्योंकि वूपिंग कफ हुआ है। ठीक है, इस वजह से वो सलाइवा को निगल नहीं पाता है। वूपिंग कफ में जब पेशेंट को बहुत तेज या लगातार कफिंग आती है तो उसके लिए सलाइवा को निगलना मुश्किल हो जाता है, इस वजह से लार मुंह के बाहर बहने लगती है। इसे ही डोर्लिंग ऑफ सलाइवा कहते हैं, डोर्लिंग या फिर ड्रॉपिंग ऑफ सलाइवा कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है हमारा, कन्वल्सेंट स्टेज। नेक्स्ट स्टेज है हमारा कन्वल्सेंट स्टेज। ठीक है, कन्वल्सेंट स्टेज में क्या होता है, ये इसकी ड्यूरेशन है 1 to 2 वीक्स। ठीक है, 1 to 2 वीक्स इसकी ड्यूरेशन है, और इसमें कफ ग्रेजुअली कम हो जाती है। इसमें कफिंग जो है इसमें ग्रेजुअली कम हो जाती है, और कफ सिक्रेशन कम हो जाते हैं, इसमें कफ सिक्रेशन भी कम होता है। ठीक है, और इसमें जो हंगरनेस है, ठीक है, भूख वापस आने लगती है। इस स्टेज में क्या होता है कि इस स्टेज में भूख वापस लगने लग जाती है, कफिंग भी कम हो जाती है और सिक्रीशन भी कम हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन। डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन में फर्स्ट है थ्रोट एंड लेरिंजियल स्वैब कल्चर। क्या करेंगे हम इसमें, थ्रोट एंड लेरिंजियल स्वैब कल्चर किया जाएगा। ठीक, और बाय साइन एंड सिम्टम्स। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, क्लिनिकल साइन एंड सिम्टम्स, वूप साउंड के अकॉर्डिंग हम डायग्नोस करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट में क्या क्या किया जाएगा, मैनेजमेंट में एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक में मेडिसिन दी गई है एरिथ्रोमाइसिन, एंटीबायोटिक में मेडिसिन दी गई है एरिथ्रोमाइसिन। ठीक, और सेडेटिव्स, एंटीपायरेटिक्स फीवर के लिए, एंटीपायरेटिक किसके लिए है, ये फीवर के लिए है। ठीक है, ये फीवर के लिए है। आइसोलेशन एंड रेस्ट। ठीक है, आइसोलेट करेंगे, कंप्लीटली बेड रेस्ट करने को बोल देंगे। ठीक है, ऑक्सीजन थेरेपी, ऑक्सीजन थेरेपी, प्रोवाइड प्रॉपर न्यूट्रिशन एंड हाइड्रेशन। ठीक है, क्या करेंगे, प्रॉपर न्यूट्रिशन एंड हाइड्रेशन प्रोवाइड करेंगे। रेस्पिरेटरी, मेंटेनिंग रेस्पिरेटरी बाय O2 एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, इसमें क्या दिया हुआ है, रेस्पिरेटरी सपोर्ट विद ऑक्सीजन। ठीक है, रेस्पिरेटरी सपोर्ट देंगे, मतलब मेंटेन करेंगे किसके थ्रू, O2 के थ्रू, ऑक्सीजन के थ्रू। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, केयर ड्यूरिंग कन्वर्जन, कन्वर्जन, केयर ड्यूरिंग कन्वर्जन, गिव कंफर्टेबल पोजीशन, पेशेंट को कंफर्टेबल पोजीशन दें। ठीक है, प्रोवाइड करें, और अवॉइड एस्पिरेशन, एस्पिरेशन से बचाएं। ठीक है, अवॉइड, पेशेंट को बोले एस्पिरेशन ना करें। ठीक है, अवॉइड करें एस्पिरेशन। टंग बाइट, ठीक है, प्रिवेंट टंग बाइट, टंग बाइट प्रिवेंट करें, और मॉनिटर रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन मॉनिटर करें। ठीक है, और एक्सप्लेन अबाउट लॉन्ग कोर्स ऑफ डिजीज टू पेरेंट्स, पेरेंट्स को डिजीज़ के लॉन्ग कोर्स के बारे में भी
एजुकेट करें। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा प्रिवेंशन। प्रिवेंशन में क्या है कि पर्ट्यूस यहाँ पर दिया हुआ है प्रिवेंशन में, द बेस्ट वे टू प्रिवेंट whooping cough is with the pertussis vaccine with doctor, often combined with vaccine against two serious disease, diphtheria and tetanus। इसमें दिया हुआ है पर्ट्यूसिस वैक्सीन दें। ठीक है, वैक्सीन बेस्ट प्रिवेंशन मेजर है। ठीक है, वैक्सीन देंगे तभी पेशेंट ठीक हो पाएगा। ठीक है, और डी टैप शेड्यूल। अभी नेक्स्ट क्या है, डी टैप शेड्यूल। इसमें दिया था वैक्सीन कंसिस्ट ऑफ अ सीरीज ऑफ 5 इंजेक्शन टिपिकली गिवन टू चिल्ड्रन एट दिस एज 4 मंथ। ठीक है, पहली वैक्सीन क्या है डी टैप शेड्यूल में। फर्स्ट डोज 6 वीक में, सेकेंड डोज 10 वीक में, थर्ड डोज 14 वीक में। ठीक है, और बूस्टर 1 लगेगा 16 to 14 मंथ में, और बूस्टर सेकेंड लगेगी 5 ईयर में। ठीक है, ये आपका 4 मंथ के बच्चों के लिए है। ठीक है, नेक्स्ट है टी डैप वैक्सीन। टी डैप एडोलसेंट के लिए 10 to 12 ईयर। ठीक है, हर प्रेगनेंसी में 27 to 36 वीक के बीच रेकमेंड की जाती है ताकि न्यू बॉर्न को प्रोटेक्शन मिले। ठीक है, ये आपका क्या है वूपिंग कफ। ठीक है, अगर इसमें कोई डाउट लग रहा है तो आप पूछ सकते हैं। वूपिंग कफ किस बैक्टीरिया से होती है, वॉर्टेला पर्ट्यूसिस बैक्टीरिया की वजह से वूपिंग कफ इन्फेक्शन फैलता है। ठीक है, वूपिंग कफ पर्ट्यूसिस, जिसे पर्ट्यूसिस भी कहते हैं, एक हाईली इन्फेक्शियस डिजीज़ है। ठीक है, जो कि रेस्पिरेटरी ट्रैक से होती है। ठीक है, और इसमें जो बैक्टीरिया कॉज करने वाला है वो कौन सा है, वॉर्टेला पर्ट्यूसिस बैक्टीरिया। ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें सीवियर अटैक ऑफ कफ, मतलब अचानक से खांसी बहुत ज़्यादा आती है और बहुत ज़्यादा आती है। ठीक है, वूपिंग कफ जिसे पर्ट्यूसिस भी कहा जाता है, मैंने आपको पहले भी बताया, यहाँ ब्रैकेट में दे रखा है वूपिंग कफ जिसे पर्ट्यूसिस भी कहा जाता है। मैं एक बार और रिपीट कर रही हूँ। ठीक है, कहा जाता है एक अक्यूट और हाईली कंटेजियस बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को अफेक्ट करता है। ठीक है, ये हाईली कंटेजियस बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो किसको अफेक्ट करता है, ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को अफेक्ट करता है। ये डिजीज़ वॉर्टेला पर्ट्यूसिस बैक्टीरिया के कारण होती है।
ठीक है, ये डिजीज किसके वजह से होती है, इसके बैक्टीरिया का नाम क्या है, बोर्टेला पर्ट्यूसिस बैक्टीरिया के कारण ये होती है। और इन्फेक्टेड पर्सन के कफ या स्नीज की ड्रॉपलेट से एक पर्सन से दूसरे पर्सन में स्प्रेड होती है। ठीक है, अब देखो ये रेस्पिरेटरी है, ठीक है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की इन्फेक्शन है। तो जब वो स्नीजिंग करेगा और जब वो कफिंग करेगा, ठीक है, तो उसकी जो ड्रॉपलेट है अगर उसके आसपास कोई भी पर्सन है उस पर गई, उसने इनहेल किया, ठीक है, तो उसे भी वोपिंग कफ हो जाएगा। ये क्योंकि ये कंटेजियस कम्युनिकेबल डिजीज है। ठीक है, स्नीजिंग के थ्रू, कफिंग के थ्रू ड्रॉपलेट एक से दूसरे पर्सन में स्प्रेड होती हैं। इसकी सबसे खास पहचान सीवियर रिपीटेड कफिंग अटैक के बाद आने वाली वूक साउंड है। ठीक है, जो सीवियर रिपीटेड कफिंग है उसके बाद जो आने वाली वूक साउंड होती है, ठीक है, उससे पहचाना जाता है कि पेशेंट को वूपिंग कफ हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, ये डिजीज इन्फेंट या यंग चिल्ड्रन में ज़्यादा कॉमन और सीवियर होती है। ये डिजीज यंग और चिल्ड्रन में ज़्यादा, यंग चिल्ड्रन में और इन्फेंट्स में ज़्यादा कॉमन और सीवियर होती हैं, लेकिन एडल्ट्स को भी हो सकती हैं, ये एडल्ट्स को भी हो सकती हैं। टाइम पर डायग्नोसिस, एंटीबायोटिक्स ट्रीटमेंट और वैक्सीनेशन से इस डिजीज़ को कंट्रोल और प्रिवेंट किया जा सकता है। ठीक है, टाइम पर अगर इसकी वैक्सीनेशन ले ली, इसका ट्रीटमेंट ले लिया, एंटीबायोटिक्स ले लिए, ठीक है, और इसका मैनेजमेंट प्रिवेंट अगर किया जाए तो इसे क्योर किया जा सकता है। ठीक है, इसका कॉज मैंने बताया, पॉजिटिव एजेंट इसका क्या है, बोर्टेला पर्ट्यूसिस है। नेक्स्ट, स्प्रेड बाय ड्रॉपलेट इन्फेक्शन। ठीक है, किसके थ्रू इन्फेक्शन स्प्रेड हो रहा है, ड्रॉपलेट के थ्रू, इन्फेक्टेड पर्सन के कफ और स्नीज की ड्रॉपलेट से। ठीक है, क्लोज कॉन्टैक्ट, पुअर वैक्सीनेशन स्टेटस। ठीक है, वैक्सीनेशन उसने प्रॉपर नहीं लिया है, जिन्होंने DTP, DTaP वैक्सीन नहीं लगवाई या वैक्सीनेशन कंप्लीट नहीं हुई, ठीक है, उनमें ये हो सकता है। ठीक है, ओवर क्राउडिंग, ओवर क्राउडिंग भीड़ भाड़ वाली जगह पर इन्फेक्शन जल्दी स्प्रेड होता है। ठीक है, पुअर हाइजीन, खांसी या फिर स्नीज के टाइम माउथ को कवर करें। ठीक है, या फिर जो पर्सन नहीं करते हैं, हैंड से हाइजीन मेंटेन नहीं करना चाहिए, जो हाथ लगाते हैं, हाथ नहीं, हाथ से कभी नहीं। ठीक है, माउथ को कवर करो किसी हैंकी से, ठीक है, या फिर मास्क लगा लो। ठीक, नेक्स्ट क्या है, लो इम्यूनिटी, और जिनकी इम्यूनिटी लो होती है, जैसे इन्फेंट्स, ठीक है, जैसे कि इन्फेंट्स, यंग चिल्ड्रन और वीक इम्यून सिस्टम वाले लोगों में रिस्क ज़्यादा होता है। ठीक है, और आप सिर्फ इतना याद रखो, वूपिंग कफ क्या होता है, ये किसकी वजह से फैलता है, ये फैलता है बोर्टेला पर्ट्यूसिस बैक्टीरिया की वजह से। ठीक है, और मोड ऑफ ट्रांसमिशन इसका क्या है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन इसका है ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू फैलता है, कफिंग और स्नीजिंग के थ्रू। ठीक है, इसके साइन एंड सिम्टम्स, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। ठीक है, इसमें क्या है, कैटेरल स्टेज है, पैरोक्सिमल स्टेज है, ठीक है, और कन्वल्सेंट स्टेज है। कैटेरल स्टेज में माइल्ड फीवर, रनी नोज, स्नीजिंग, माइल्ड कफ, सोर थ्रोट, एनोरेक्सिया, वाटरी आईज, वोमिटिंग, वो भी कभी कभी। ठीक है, पैरोक्सिमल स्टेजेस में सीवियर रिपीटेड कफिंग अटैक, कफ के बाद वूप साउंड, थिक म्यूकस निकलना, वोमिटिंग आफ्टर कफिंग, साइनोसिस, डोडलिंग ऑफ सलाइवा,
रेड फेस, कन्वर्जन्स, और कन्वर्जन्स सीवियर केसेस में होते हैं, ठीक है। डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग। नेक्स्ट कन्वलसेंट स्टेज, तो इसमें कफ धीरे धीरे कम हो जाती है, पेशेंट की कंडीशन इम्प्रूव होती है, एपेटाइट वापस आ जाती है, वीकनेस धीरे धीरे कम होने लगती है, ठीक है। ये आपका वूपिंग कफ था, ठीक। डायग्नोस्टिक में थ्रोट, लैरिंजियल स्वैब कल्चर करेंगे, ठीक। और बाय साइन एंड सिम्टम्स के अकॉर्डिंग डायग्नोस करेंगे। वूपिंग कफ है तो टेस्ट पॉजिटिव हैं। मैनेजमेंट में एंटीबायोटिक्स, सेडेटिव्स, एंटीपायरेटिक और आइसोलेशन एंड बेड रेस्ट, O2 थेरेपी, प्रोवाइड प्रॉपर न्यूट्रिशन एंड हाइड्रेशन, मेंटेन रेस्पिरेशन बाय O2 एडमिनिस्ट्रेशन, केयर ड्यूरिंग कन्वल्जन्स। गिव, जब कन्वर्जन्स आ रहे हैं उस टाइम पे जो केयर हम प्रोवाइड करते हैं, केयर कंफर्टेबल पोजीशन, अवॉइड एस्पिरेशन, प्रिवेंट टंग बाइट और मॉनिटर रेस्पिरेशन, एक्सप्लेन अबाउट लॉन्ग कोर्स ऑफ डिजीज टू पेरेंट, ठीक है। नेक्स्ट है प्रिवेंशन। तो प्रिवेंशन मैंने आपको बताया, द बेस्ट वे टू प्रिवेंट वूपिंग कफ इज विद द परट्यूसिस वैक्सीन। जो परट्यूसिस वैक्सीन है उसको प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है, वैक्सीन लगाना है, तभी वूपिंग कफ प्रिवेंट कर पाएंगे। नेक्स्ट है which doctor often combined with vaccine against two serious disease, diphtheria and tetanus, ठीक है। दो वैक्सीन कंबाइन की गई हैं, किसके लिए? डिप्थेरिया के लिए और टेटनस के, ठीक है। नेक्स्ट क्या है इसमें? द वैक्सीन कंसिस्ट ऑफ अ सीरीज ऑफ 5 इंजेक्शंस typically given to children at these age 4 month, 2 month, 6 month, 15 to 18 months, 4 to 6 year, ठीक है। ये आपका कंप्लीट हुआ वूपिंग कफ।